अरे भाई भाई मुझे बचा ले, नहीं तो ये मुझे मार डालेगी। अरे भाभी काहे भैया को मार रही हो? और साला पूरा दिन बीड़ी पी के खाते रह रहा है। सिलेंडर कई दिन से लाने के लिए बोल रही हूँ, नहीं ला रहा है। अरे भाभी जी, इस समय विदेशों में लड़ाई हो रहा है, इसलिए सिलेंडर नहीं मिल रहा है। अरे यार कौन कह रहा है कि सिलेंडर नहीं मिल रहा है? हम कल ही लेकर आए हैं। अबे साले रुको जरा।